अच्छी दवाएं जो मेरे तजर्बे में आई हैं एक तो बीटी की हैं बहुत काबिल एतम वो अमेरिकन हैं अमेरिका में फिलाडेल्फिया में गलबल वो जगह है दुकान है उसका बीटी वहीं की है वहीं बनती है बर्किन टेपल वही है और एक है नल्सन की है हिंदुस्तान में नल्सन वालों की भी अच्छी काबिल एतम दवाएँ होती हैं और जर्मनी में हैं मुख्तलिफ, शुसल वगैरह तो अपनी इब्तदाई दवा तो अमूमन बाहर की बनी हुई लेनी चाहिए पाकिस्तान में भी बनी हुई मिल जाती है हिंदुस्तान वगैरह में भी मुकामी मिल जाती हैं लेकिन उन्हें मुश्किल ये है कि उनके यहाँ एहतियात का मैार वो नहीं होता इसलिए अगर खुदाना खास्ता कोई एहतियाती से कुछ और बन गया हो तो फिर वो या तो इंसान फेलियर करता है हमेशा करता रहता है अहतमाद उठ जाता है उस दवा से और या फिर बाद मरीजों को सख्त नुकसान पहुंच जाता है इसलिए आवाज़ की दवा हमेशा महंगी हो चाहे अच्छी कंपनी से देनी चाहिए और हर जो शीशी है उसमें टपकाने के लिए नहीं हुआ करता कुछ इसमें जिस तरह है जो करेंगे तो एक कतरा टपकेगा लेकिन टपकाने के लिए अगर आप वो इस्तेमाल करें ड्रॉपर उसमें मुश्किल यह है कि एक ड्रॉपर फिर दूसरी जगह इस्तेमाल नहीं हो सकता इसलिए मैं तो यूँ किया करता था कि दूसरी कारकोलिश इीशों में इनको डाल देता था पहले और उसका तरीका यह है ये लिक्विड है खाली एल्कोहल ये रेक्टिफाइड स्पिरिट जो मिलता है उसमें गालबन एटी से कुछ ज़्यादा एल्कोहल होता है तो ये दवा बनाने के लिए बेहतरीन चीज़ है कि अगर मिल जाए तो इससे आम शीशी को लेकर अमूमा अगर आप एक ड्राम वाली शीशी या दो ड्राम वाली शीशी दो ड्राम वाली बेहतर है वो ले लें तो एक ड्राम वाली शीशी में सिर्फ सत्तर कतरे पड़ते हैं दो ड्राम वाली में एक सौ चालीस कतरे अगर पूरी भर जाए तो हमें दवा को बढ़ाने के लिए अमूमा सौ कतरों की ज़रूरत होती है मैं तो उसको गिनता भी नहीं था क्योंकि अपने इस्तेमाल के लिए है कुछ तो बेचने के लिए नहीं जो सौ फीसदी उसको बाकायदगी उसी तरह बनाया जाए अमूमन अंदाजा हो जाता था कि अगर एक सौ चालीस पड़ने हैं तो यहां तक शीशी भर गई तो तकरीबन उतना ही हो जाएगा उसने एक कचरा उस दवाई का डाला जो अंग्रेजी महंगी दवाई या जर्मन या अमेरिकन दवाई मंगवाई हुई है उसको फेक कर लें तो एक हाई प्रोटेंसी उसकी बन जाएगी और यह मेरा तजर्बा है कि तीस को जरूरी नहीं कि तीस ही रहे इकतीस भी बन जाए तो उसी तरह काम करती है अगर कोई फर्क है तो इतना मामूली है कि इंसानी तजुर्बे में नहीं आता वो लेकिन एहतियातन हमने चूंकि मैंने चूंकि ज्यादा इस्तेमाल करनी होती थी इसलिए मैं सत्ताईस अट्ठाईस प्रोटेंसी से मवालिया करता था डॉक्टर अफजल लाहौर में थे उनसे उनका उनकी दवाओं का अपना भी काफ़ी अहतमार एत्वा, था मुझे एतबार था अच्छा मोहताज शिफा खाना था वो और दूसरे बाहर की अक्सर बेहतरीन दवाएँ वो मंगा कर रखते थे अपने पास इसमें तकरीबन सौ के करीब कतरे इतनी जगह में आ जाएंगे इतनी जगह में एक दफ़ा गिन लिया जाए ना वो आसानी रहती है मैंने तो इस तरह किया था एक पहली दफा के डाल लिए वहां एक निशान लगा लिए फिर नजरी अंदाजा बहुत काफी हो जाता है दो कतरे कम या दो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता तो आप भी ऐसी खाली शीशियां ले, ले लें अगर तो एक अंदाजा लगा लें कि यहाँ सौ कतरे होंगे उसमें अगर उनतीस प्रोटेंसी आपके पास हो मसलन तो उससे सौ दफा आप बना सकते हैं हर कतरे पर निन्नावे कतरे या सौ कतरे दूसरे ऐड करें तो आपको एक राज पोटेंसी मिल जाएगी इसलिए अगर तीस को स्टिक करना हो तीस ही बनानी हो तो उनतीस पोटेंसी खरीदनी चाहिए अब अगर उनतीस पोटेंसी दस पाउंड की भी आए मसलन तो उसकी सौ शीशियाँ तो ये बनेंगी और दूसरा तरीका यह है कि हर दफ़ा जब उसमें से कतरा निकालें तो एक आध कथा डाल के फिर उसको तो पूरा कर लिया करें तो उसकी पोटेंसी एक बड़ा सौ कम होगी सिर्फ और रास्ता रास्ता उसी से अगर आप बढ़ाते चले जाएं तो जो दूसरे होम्योपैथी हैं उनको इतराज होगा मगर मैंने तो इस तरह ही की होम्योपैथी रब्बा में और कभी भी जरा फेल नहीं करती थी जिसका अंदाज़ा था कि ये काम दिखाएगी वो जरूर दिखाती थी इसलिए इसमें इतने नक्शे करने नहीं चाहिए इसमें पहली दवा जो बनी हुई है वो बहुत अहम है वो मैंने देखा है बार दफ़ा पाकिस्तान में दूसरी जगहों से आती थी तो लगता था कि दवा में कुछ नफ्स है उसको छोड़ दिया असल दवाई पुरानी मंगवाई तो वो काम दिखा देती थी तो एक दफ़ा सही दवाई आ जाए और ख़ुद आप एहतियात से बनाएं तो फिर मुश्किल काम नहीं है दवा उसी दवा को बीसों साल तक चला सकते हैं आप डॉक्टर कैंट ये लिखते हैं कि होम्योपैथी दवा एक, एक दफ़ा चाहे मीठे में भी डाल के बना दी जाए तो सौ साल में भी खराब नहीं होती सिर्फ शर्त यह है कि उसको धूप में ना रखा जाए डायरेक्ट धूप की रेडिएशन उस पर कुछ नसरअंदाज होती है उनके ख्याल में मैंने इसका तजर्बा तो नहीं किया लेकिन हमेशा एहतियात की है कि धूप में दवा ना खोली जाए मगर क्या होता है मैं नहीं जानता क्यों ऐसा होता है एहतियात में कोई हर्ज भी नहीं आम रोशनी में कोई हरज नहीं बरह रास्त धूप की श्वाए उस पर ना पड़ें तो एक कतरा सौ कतरों में मिला दें उसको मुँह दो झटके दें तो हम पैसे पर की बनी से तैयार है और वो साल हाथ साल तक उसी खर्च पे चला सकते हैं वहां सिर्फ ये दिक्कत होती थी गर्मी चूँकि बहुत थी बस और ढकना ज़रा भी ढीला रह जाए तो हो जाया करती थी दवा एक दफ़ा खुश्क हो जाए तो फिर नहीं उसको उसमें बनाना वो लिक्विड फॉर्म में जरूरी है पहला इसका हिस्सा खुश्क के साथ अगर कुछ चिमटा हुआ तो हमें इलम ने क्या था लेकिन खुश्क शीशी को दोबारा ताज़ा करने की कोशिश ना करें उसमें कुछ ना कुछ पहले मौजूद होना चाहिए अब ये शीशी है इसमें मैं आपको डाल के दवा बना के दिखाता हूँ दवा बनाने से पहले लाजिम है कि इस पर एक चिट लगाएं और जो दवा आपने बनानी है उसका नाम लिखें और जो पोटेंसी बनेगी उस पर उसका नाम लिखें और ये ना ख्याल करने की मुझे याद ही है बस में अभी दो तीन हूँ के मैं इसको ठीक कर लूँगा हमेशा इससे कंफ्यूजन पैदा हो जाता है और इंसान भूल जाता है और दवाओं में बहुत एहतियात की ज़रूरत है दवा शीशे में मुंतकिल करने से पहले शीशी के ऊपर उस दवा का पूरा नाम साफ सुथरा लिखा होना चाहिए इसके लिए बाज़ा चिटें मिलती हैं ऐसी हम से जो आप चस्पां कर दें उसके ऊपर सब कुछ लगा होता है लेकिन शीशे पर चस्पाँव होने वाली चिटें और हैं और प्लास्टिक पर चस्पाँव होने वाली और हैं इसलिए आपको प्लास्टिक के लिए प्लास्टिक वाली चिटें चाहिए आम सरेष की जो चिटें हैं वो बाद उखड़ जाती हैं तो ऐसा आजकल मवाद यहाँ मादा यहाँ बहुत मिल जाता है हिंदुस्तान में तो बहुत सहूलत है प्लास्टिक के ऊपर प्लास्टिक से चस्पाँ होने वाली चीटें मौजूद होती हैं वो लगा दें पहले उसके ऊपर लिखें और पोटेंसी का नंबर फिर खा कचरा पहले डालें खा लिक्विड पहले डालें ये अंदाजा तो कतरे ये एक नाइट तो एक कतरा मेरी उंगली पे पड़ गया एक इस पे है? डों दो, दो कतरे बन जाए तो बजाय इसके कि एक बटा सौ हो एक बटा पचास हो जाएगी थ्री एंड हाफ पसी बन जाएगी थर्टी एंड हाफ तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता तीस पैंतीस चालीस जब दो सौ भी ऐसे दिखाती है लाख भी ऐसे दिखाती है तो इन छोटी छोटी बारीक छोटे छोटे बारीक फ़र्कों को पेश में जो रखे तो वहम नहीं करना चाहिए एक आज कम एक आज ज्यादा का तो सवाल ही नहीं पैदा होता है। ह्यूमन बॉडी के लिए तकरीबन एक ही पैगाम है और पैगाम जरूर मिल जाता है तो ये दवा तैयार है एक्नाइट किया बस अब ये दवा तैयार है वस,